देखो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज है चलो आज क्या है? आज रैबिट आ गई हैं और चाचू के पास उनका रेड कलर है। पीछे पीछे उनके लिए जगह भी बना लिया। बारिश बारिश थोड़ी थोड़ी हो रही है। मौसम भी बहुत अच्छा है आज। इस तरह की बारिश बहुत अच्छी है। थोड़ी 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 हल्की बारिश हो रही है। पीछे हमने जगह के लिए घर बना लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। मैं हूं अवैस अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पैरट। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने पिछली वीडियो में देखा था कि रैबिट्स आ गए हैं और वो गुज़श्ता 2 दिनों से इसी मास्टर केज के अंदर हैं। तो हमने सोचा कि आप पीछे इनके घर बनाने के लिए वहाँ पे जगह बनाएं उसकी, और इसके अलावा हमने यहाँ इनकी छत के लिए वो टाइलें भी मंगवा ली है। ये मेरे हाथ में आप देख रहे हैं, इन गमलों को करने के लिए रेड कलर है, तो हम इनको कलर भी करेंगे, यहाँ से सफाई भी करेंगे और कोशिश करेंगे कि इसी वीडियो में रैबिट्स का केज भी बन जाए। तो बारिश हो रही है, अभी जैसे ही बारिश रुकेगी हम यहाँ पे काम शुरू कर देंगे। सफाई करेंगे, इन गमलों को कलर करेंगे और वहाँ पर पीछे रैबिट्स के घर बनाने के लिए वहाँ पे जगह खाली करेंगे और कोशिश करेंगे कि आज ही रैबिट का घर बन जाए।
दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। इन गमलों और इन मटकियों का कलर हो चुका है। अगली वीडियो में हम रैबिट के केज का काम स्टार्ट कर देंगे और मुझे बहुत ही खुशी है कि मेरे चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर मुकम्मल होने वाले हैं। तो आप सबकी सपोर्ट मेरे साथ है। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल पैरट ज़ू को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।